मंकी राजा की कहानी। जंगल का राजा मंकी नाम। वीरता का प्रतीक बड़े काम। ऊंचाइयों पर वो करता राज। बजाता धड़कने बढ़ाता आभाज। धरती पर आया वो धूम मचाने। शत्रुओं को दिखाया अपनी ताकत को वो। बच्चों का रक्षक वन्य जीवों का सखा। मंकी राजा था जीवों का राजा। चालाकी से हल किया वो हर मुश्किल। बुद्धिमान बनकर किया शत्रुओं का विनाश। आज भी याद है वो बचपन की कहानी। मंकी राजा की उपलब्धि अद्वितीय। जंगल के राजा मंकी नाम। वीरता का प्रतीक बड़े काम।